तो आज मैं यहाँ पे कुछ ढूंढ रहा था और मुझे मिल गया एक हैवी वाला टॉर्च लाइट और इसमें एक यूनिवर्सल स्विच लगा हुआ है, फिर भी ये नहीं जल रहा। आप वीडियो को लाइक कर दो, मैं इसे रिपेयर करता हूँ। इसके अंदर लगा हुआ है एक बड़ा सा 3.7 वोल्ट 1900 mAh का बैटरी जो कि बिल्कुल फुल चार्ज है। मतलब यहाँ पे ही कुछ प्रॉब्लम है, चलो इसे खोल के देखते हैं। और एक भाई ने पूछा कि खराब लिथियम बैटरी को चोट मार के रिपेयर कर सकते हैं क्या, तो वो भी मैं आपको करके दिखाऊंगा। गाइस, इस वाले स्विच में प्रॉब्लम है, दब नहीं रहा, देखो कितना कार्बन जम चुका है, तो इसे बदलना होगा। मेरे पास ये वाला स्विच नहीं है, इसीलिए मैं इसे जुगाड़ करके लगा दिया हूँ। तो आपको भी अगर कुछ पूछना है तो कमेंट करो, मैं जरूर रिप्लाई करूंगा। तो चलो अभी इसे जला के देखते हैं। ऐसी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करे।